जी अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। तुसां वेख रहे हो साडा यूट्यूब चैनल सरगोदा ट्रैक्टर्स। उम्मीद करदा सारे भाई खैर खरीया नाल हुसैन। ब्रांड गड्डी मॉडल 2000 नया स्टॉक आ गया जनाब। थानू पिछली वीडियो च दस्सिया कि काफ़ी ट्रैक्टर सेल हो गए और इंशाल्लाह असी नवे ट्रैक्टर ढूंढ रहे हैं। उन्हें दे विच ही नवे स्टॉक च मॉडल 2000 लियांदा है जनाब। ट्रैक्टर दी बहुत ही खूबसूरत चीज़ लैके हाजिर होए 2000 मॉडल। तुहानू पता है असी चीज़ां ढूंढ के तसल्ली करके फिर ही लाई दियां, क्योंकि साढ़े कोल काफ़ी दूर दूर तो मेहमान आते हैं और साड़ी कोशिश होती है कि उन्होंने अच्छी चीज़ दी जाए, ब्रांड गड्डियां दित्तियां जाए। तुहानू पता है 2000 मॉडल है और 1999 मॉडल हो खड़ा होया साढ़े सामने ही। बाकी 2004 मॉडल एक सेल किया है, उस दी थारे हुण 4 मॉडल एक और लियांदा है। इंशाल्लाह कल उसका ही रिव्यू करवाया जासी। यह ट्रैक्टर है जनाब 2000 मॉडल, बहुत ही खूबसूरत लारी है जनाब। मुकम्मल रिव्यू भाइयों नाल शेयर कर दिता जासी। नाल ही 1999 मॉडल की वीडियो जी है पिछली वीडियो अपलोड हुई है साढ़े चैनल पर, वह भी विजिट कर सकते हो। और मजीद ही अजे ट्रैक्टर वास्ते तुसा साडा चैनल सबसक्राइब कर लेना है सरगोदा ट्रैक्टर्स। बहुत ही अच्छे ट्रैक्टर असी लाते रहते हैं। नाल ही एक 640 भी लिया है अंदर खड़ा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो उसकी भी होई बना दी जासी। मुकम्मल डिटेल असी वीडियो दे विच देने जनाब। राबता नंबर, लोकेशन, बाकी फाइनल डिमांड हर चीज़ दसी जाती है जनाब। 2000 मॉडल ट्रैक्टर की शो की गल की जाए तो 14 आने ट्रैक्टर की शो बहुत ही वधिया पई हुई है। खूबसूरत कंडीशन है ट्रैक्टर मिलन जा रहा है। थोड़ा इनकी स्टार्टिंग चेक करा देने, उस तो बाद ट्रैक्टर का मुकम्मल रिव्यू करवाया जासी। इंजन बहुत ही वधिया ट्रैक्टर को माशाल्लाह। स्टार्टिंग चेक करो ट्रैक्टर की, खूबसूरत चीज़ है जनाब, खूबसूरत स्टार्टिंग है, अच्छी चीज़ है जनाब, म्यारी चीज़ है। मॉडल 2000 है। माशाल्लाह जी, खूबसूरत चीज़ 2000 मॉडल। साउंड ट्रैक्टर का चेक कर सकते हो, अच्छा साउंड दे रहा है ट्रैक्टर। 14 आने ट्रैक्टर टायरों तक मिलन जा रहा है, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। रेमां की कंडीशन वेख सकते हो, पूरी लारी है जी, ब्रांड गड्डी है। और असा इंशाल्लाह जिमें उतले इलाके में बहुत ज़्यादा डिमांड मंगी जाती है, असा ज़्यादा डिमांड भी नहीं करनी, मुनासिब रेटा है ट्रैक्टर देना है। लेकिन तुसा आप फैसला कर लेना है। ट्रैक्टर भी बहुत खूबसूरत है और जी असा डिमांड करनी है इंशाल्लाह ट्रैक्टर दे उत्ते सूट करसी डिमांड, कोई ज़्यादा असा डिमांड नहीं करनी। 2000 मॉडल, पंजाब का नंबर, जाली की कंडीशन चेक कर सकते हो, स्टिकर मार्के वगैरह चेक कर सकते हो, बहुत ही खूबसूरत। थल्ले ट्रैक्टर का कलर चेक करो माशाल्लाह जनाब, खूबसूरत कलर। 2000 मॉडल हो के 14 आने ट्रैक्टर का कलर पियो या खूबसूरत चीज़ है जनाब। मेडीगार्ड चेक कर सकते हो, बैक से चौरस सीट बहुत ही खूबसूरत ट्रैक्टर नू लगी हुई है जनाब, चेक कर सकते हो। सीट की कंडीशन पूरी लारी खड़ी है जनाब। टायरों की कंडीशन वेख सकते हो, रिमां की कंडीशन वेख सकते हो। इस जगह तो फुल लुक ट्रैक्टर की वेख सकते हो, बहुत ही वधिया लुक दे रहा है। पैंथर के टायर 14 आने मिलन जा रहे हैं। टायरों की कंडीशन थोड़े सामने है जी। बैक से आ जाते हैं जनाब, बैक तो कंडीशन थोड़ा विखा दें, बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहा है बैक तो ही माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ 2000 मॉडल। राबता नंबर ही थोड़ा देंगे, डिमांड वगैरह दसते हैं। ट्रैक्टर जनाब अवेलेबल हो सी जिला सरगोदा, तहसील सिला वाली। बाकी कमेंट है माशाल्लाह ज़रूर लिख देना है। बहुत ही खूबसूरत गड्डी है और केड़ी जगह तो वीडियो वाच कर रहे हो ये भी ज़रूर कमेंट लिख दिता करो। बाकी बहुत शुक्रिया जेडे भाई सानू सपोर्ट करते हैं, जेडे भाई चैनल ते नवे आए उस चैनल को सबसक्राइब भी कर लैन। 2000 मॉडल का रिव्यू करवाया जनाब, खूबसूरत गड्डी है। नाल ही 1999 मॉडल ही खड़ा है, उनकी भी थोड़ी थोड़ी बहुत शॉर्ट आउट दे दें, क्योंकि काफ़ी बंदे पिछली वीडियो नहीं वेखी हुई होंगी, उन्हें नाल थोड़ा डिटेल दे दी सा। इसकी गल की जाए मुकम्मल डिटेल दी, मॉडल 2000 है जी। डॉक्यूमेंट्स इंशाल्लाह ऑल क्लियर मिलन जा रहे हैं। राबता नंबर नोट कर लो, उस बाद थोड़ा डिमांड दस दें। राबता नंबर मलिक कलीम सोबी 0341 61 33 828। मलिक बिशारत अली 0308 2000 पूरा 133। मलिक मोहम्मद शेर सोबी 0301 67 34 915। मॉडल 2000 है जी, खूबसूरत चीज़ है। गल की जाए इस ट्रैक्टर की डिमांड की तो इनकी मालिक फाइनल डिमांड करता है जी 14.5 लाख रुपया। इंशाल्लाह मौके पर भरपूर तावन किया जासी, कमी पेशी हो जासी। फौरी तौर पर रबता कर लो। रबता नंबर दोबारा नोट कर लो 0341 61 33 828, 0308 2000 पूरा 133, 0301 67 34 915। थानू 1999 मॉडल भी चेक कराने जनाब। 1999 मॉडल की पहले भी वीडियो अपलोड है। बाकी तुम इनकी भी कंडीशन वेख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत कंडीशन है। भी ट्रैक्टर मिलन जा रहा है। 13 आने ट्रैक्टर टायरों तक मिलन जा रहा है। इन्होंने दोनों का रबता नंबर एक ही होना है।
ये अवेलेबल हो सन जनाब मलिक एंड सरगोदा ट्रैक्टर शोरूम जिला सरगोदा तहसील सिलां वाली रबता नंबर दोबारा नोट कर लेना। बाकी इसकी डिमांड की गल की जाए तो इनके फाइनल पैसे जोड़े हैं जनाब 13 लाख रुपये इसका फाइनल है। मॉडल 1999 साहिवाल का नंबर 13 ने 65 टायरा मिलन जा रहा है। रबता नंबर दोबारा नोट कर लो। दोनों गड्डियां साढ़े शोरूम से अवेलेबल हो सन। इस तो इलावा होर भी ट्रैक्टर अवेलेबल हैं। बाकी रबता नंबर दोबारा नोट कर लो 0341 6133 828 0308 2000 पूरा 133 0301 67 34 915। बहुत ही खूबसूरत ट्रैक्टर हैं जिन्होंने आज रिव्यू करवाया है। कॉमेंट है माशाल्लाह लिख देना केड़ी जगह तो वीडियो वॉच करे हो ये भी लाजमी दस देना है। बाकी अपना ढेर सारा ख्याल रखना है। हंसते रहो वसते रहो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।